हाई कोर्ट सिस्टम असिस्टेंट का 5 मिनट का इंग्लिश का टेस्ट चल रहा है, उसके बाद हिंदी के टेस्ट का रिज़ल्ट दिखाएंगे। पहले भी हमने एक बैच की पूरे की वीडियो डाली हुई है और वो होली से पहले की थी, ये होली के बाद की वीडियो है 28 तारीख की। 1.5 मिनट का टाइम बचा है, देखते हैं क्या रिज़ल्ट रहता है इनका। हाथों की पोजीशन देख सकते हैं आप क्या रह रही है। हो गए कंप्लीट आपके वर्ड? चलो जाओ। कंप्लीट करना काम जो दिया है, काम कंप्लीट करना जो दिया है, ठीक है। लास्ट के 30 सेकंड बचे हैं, उसके बाद रिज़ल्ट आएगा। रिज़ल्ट देखें क्या रिज़ल्ट रहता है इनका। चालीस